مؤخر المعتمد علماء الكرام شعراء عظام معزز سامعين الاعزاء السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله الذي أنزل عليه من قديرا سبيا بصيرا الذي لا هيئة له ولا جهة له ولا كيفية له ولا جزوى هزوى له ولا جسم جسيم جسيم له ولا قسم قسيم له الذي من علينا إذ جعلنا من أمته حبيبه المصطفى والصلاة والسلام على صراط الحكمة والهداية وصاحب التاج وختم النبوة وصحبه أولي الكرم والصدق والصفاء كثيرا كثيرا إلى يوم اللقاء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات آمنت بالله صدق الله المولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين المبين المعين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين شہید اعظم کانفرنس میں آنے والے تمام سابق حضرات کربلا والوں کے تابانی اور انائی زندگی سے اپنے آپ کو مشرف کرنے کے لیے یکجا ہوئے تھے اللہ ہمیں کوئی غم نہ دے غم حسین کے سوا غم حسین میں آنکھوں سے آنسو بہ جائے وہ آنسو لالو جوادی سے بھی زیادہ قیمتی ہے غم حسین میں آنکھوں سے آنسو بہنا سنت مصطفیٰ بھی ہے مجھ سے بیشتر آپ نے ایک اچھی آواز کے مالک شاعر اہل سنت جناب اشرف علی فیضی صاحب سے آپ نے سماعت کیا میرے بعد بھی آپ کو کئی تقاریر سماعت کرنی ہے اور کئی شاعر اہل سنت سے بھی آپ کو ملاقات کر دی گئی کچھ دیر کے لیے حاضر آیا دعا کریں مولا تبارک و تعالیٰ حق بولنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق اور عفیق عطا فرمائے میں نعت پاک کا ایک مطلب پیش کروں اگر اچھا لگے تو آپ سبحان اللہ کہیے الحمدللہ کہیے کوئی شعر آپ کے دل کو کھا جائے جذبہ بیدار ہو تو نعرہ لگائیں کتنے لوگ سننا چاہتے ہیں وہ ہاتھ اٹھا کر بتائیں تمام لوگ بولے یا رسول اللہ اور محبت سے بولے یا نبی اللہ اور محبت سے بولو یا حسین یا حسین یا حسین بیٹا علی کا حلا کیسے ہار جائے گا اس بات آپ خیال کر لیں جب تک آپ بولیں گے تب تک میں بولوں گا جہاں آپ کا بولنا بند ہو جائے گا وہی میں بولنا بند ہے بیٹا علی کا کیسے بھلا ہار جائے گا بیٹا علی کا بھلا کیسے ہار جائے گا ارملا تیرا تمام تیر بیکار جائے گا اور پیدل چلے گی ساری ریایا یزید کی پیدل چلے گی ساری ریایا یزید کی ہمیں نیزے پہ کربلا کا زمین کیا کیا یہ ہو رہا ہے تلاش حسین میں واپس بولو کیا کیا یہ ہو رہا ہے تلاش حسین میں ہر شخص رو رہا ہے تلاش حسین میں اور سیلاب دیکھتا ہوں تو آتا گئے یہ خیال سیلاب دیکھتا ہوں تو آتا گئے یہ خیال پانی بھٹک رہا ہے تلاش میری خواہش ہے آج اس مقدس معظم متبرک محفل امام حسین کے نام سے موسوم کیا گیا ہے اس میں میں امام حسین بچپن کا ایک واقعہ سماعت کرنا ہے آپ سننا چاہتے ہیں واپس سے بولے یا حسین رب کا حکم ہوا جبرائیل سدرہ چھوڑو محبوب کی بارگاہ میں جاؤ میرے محبوب کو مبارک باتی دو کہ محبوب کا محبوب آیا ہے جبرائیل امین ملکوتی بڑے پرواز کو لہراتے ہوئے چل پڑے سدرہ سے مدینے کی طرف
दिखा दे या इलाही वो मदीना कैसी बस्ती है। जो देखते हैं वो भी कहते हैं, जो नहीं देखते हैं वो तो और कहते हैं। दिखा दे या इलाही वो मदीना कैसी बस्ती है, जहाँ दिन रात सुबह शाम मौला तेरी रहमत पर इसराइल चले सिदरा छोड़कर मदीने की तरफ। अब अहले स्टेट की खुसूसी तवज्जुहात का मरकज बनकर हुजूर अल्लामा मुफ्ती हसन हुदा साहब क़िबला की कदम नाज को चूम कर एक जुमला आपके समाज के दस्तरखान पर रखा। जिब्राइल जब जब नबी की बारगाह में आए तब तक जिब्राइल की मेराज हुई। जिब्राइल जब जब नबी की बारगाह में आए तब तक जिब्राइल की मेराज हुई। जिब्राइल बुलंदी से पस्ती की तरफ आए और वहाँ आए जहाँ सारी बुलंदियाँ सिमटी पड़ी। नबी की बारगाह में जब जब जिब्राइल आए जिब्राइल की मेराज हुई, तो सिदरा पे रखने वाले जिब्राइल की मेराज यहाँ है। तो अब यही से समझ लो सिदरा पर रखने वाले जिब्राइल की मेराज यहाँ है तो मुस्तफा की मेराज कहाँ। तो बोलो सुभान अल्लाह। जिब्राइल चले मदीने शरीफ मलकूती परे परवास के साथ, सिदरा से मदीने की तरफ आने वाले जिब्राइल अमीन सफर मलकूतियत पे एक मकाम पर रुक गए। किसी के रोने की आवाज आ रही थी, पलट कर जिब्राइल ने देखा, ओ रोने वाले मल्लम युवती का कौन सी चीज तुझे रुला रही है। रोने वाले ने कहा जिब्राइल मुझे नहीं पहचान सके, 70,000 फरिश्तों का सरदार रहा हूँ, मेरा नाम फितरुस है। जिब्राइल कहते हैं 70,000 फरिश्तों की सरदारी कैसे छिन गई। अगर तू फरिश्ता है तो तेरे जिस्म पर मलकूतियत का लिबास क्या हो गए, सरदारी कैसे छिन गई। वो फरिश्ता कहता है जिब्राइल रब का हुक्म हुआ और मैं उस हुक्म को बजा लाने में थोड़ी सी कदरे ताखीर कर दिया। थोड़ी सी कदरे ताखीर के नतीजे पर रब ने मलकूती लिबास वापस ले लिया। रब ने कहा सरदारी वापस ले लो। रब ने कहा जो मेरे हुक्म पर कदरे ताखीर भी करे उससे मलकूती लिबास वापस ले लो। ऐ जिब्राइल उस दिन से यही पर रो रहा हूँ। ऐ जिब्राइल तुम कहाँ जा रहे हो। जिब्राइल ने कहा महबूब के घर जा रहा हूँ। ऐ जिब्राइल मुझे भी साथ ले लो, मैं भी चलूंगा। यकीनन महबूब के घर जा रहा हूँ जिब्राइल से सुनकर यकीनन उस मलकूती दिमाग में ये बात आई होगी कि वही जा रहे हैं जिस नाम के सदके में हजरत आदम के आंसुओं का मौसम थम गया था। मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह। पूरा मजमा अपने दोनों हाथों को फिजाओं में लहरा कर बोलो या रसूल अल्लाह। ऐ जिब्राइल वही जा रहे हो, मुझे भी साथ ले लो। जिब्राइल चले, जिब्राइल के साथ में फितरुस भी चले, पहुंचे मुस्तफा की बारगाह में। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह। सरकार ने मुस्कुरा कर जवाब दिया। सरकार मुस्कुरा कर फरमाते हैं ऐ जिब्राइल मल्लजी कफरका इलैया। ऐ जिब्राइल इस वक्त आने की कोई खास गर्ज़ो गायत। ऐ जिब्राइल इस वक्त आने की कोई खास मकसद। ऐ जिब्राइल इस वक्त आने का कोई खास वजह। हजरत जिब्राइल कहते गए या रसूल अल्लाह रब ने भेजा गे महबूब की बारगाह में जाओ, मेरे महबूब को मुबारकबादी दे दो कि महबूब का महबूब नवासा हुसैन आया है। महबूब का महबूब नवासा हुसैन आया है। मैं मुबारकबादी की भीड़ लेकर आया हूँ, मैं मुबारकबादी की सौगात लेकर आया हूँ। इतना सुनना था मुस्तफा के तबस्सुम पर लबे नुकसान पर तबस्सुम आ गए। मुस्तफा ने मुस्कुरा कर जवाब में मुबारकबादी कबूल फरमाई। मुबारकबादी कबूल फरमाने के बाद मुस्तफा फरमाते गए ऐ जिब्राइल जो तुम्हारे साथ आएगे, जो तुम्हारे साथ आएगे मुबारकबादी में वो शामिल तो जरूर हो गएगे, मगर इनके चेहरे पर गम की लकीर है, इनके आंसुओं में गमों की कहानी है। ये कौन है, इनको क्या परेशानी लगी है, इनको क्या गम लगा है। जिब्राइल कहते गए या रसूल अल्लाह 70,000 फरिश्तों का सरदार है, रब की 3300 तहमीद में इनकी जिंदगी का मकसद
था। या रसूल अल्लाह, रब की थोड़ी सी ताखीर को अमल पजा लाने पर रब ने इनकी सरदारी छीन ली, रब ने इनका मलकूती लिबास वापस ले लिया। या रसूल अल्लाह, आप दुआ फरमा दीजिए इनकी सरदारी आ जाए, लिबास मलकूती आ जाए। मुस्तफा फरमाते गए, जिब्राइल इतनी सी बात के लिए मुझको दुआ करने की जरूरत क्या है? सरदारी चाहिए, हाँ या रसूल अल्लाह। मलकूती लिबास चाहिए, हाँ या रसूल अल्लाह। आंसुओं की सरगत से निकलकर खुशियों के मैदान में रब की तकबीर, रब की तस्बीह को तकलीलों तकमीद और तकदीस का जीने का मौसम चाहिए, हाँ या रसूल अल्लाह। तो जिब्रील इसके लिए दुआ करने की जरूरत लगी थी। चले जाओ मेरी बेटी फातिमा के घर में, तीन दिन का हुसैन बिस्तर पर लेटा हुआ के हुसैन के जिस्म से इस फरिश्ते का जिस्म लगा दो, सरदारी भी आ जाएगी। लिबास अब यही पर फराद मसावी को कहने की इजाजत हो, अल्लामा मौलाना अशरफ साहब किबला का घर है, इनके घर चले जाइए, इनसे पूछिए आपके घर में किसी की पैदाइश हुई है, आपके घर में किसी बच्चे की पैदाइश हुई है, आपके घर में किसी कोई बच्चा आया है। ये कहेंगे जब जैसी आप पूछोगे ये जब बच्चे की पैदाइश हुई है, ये कहेंगे मुझको नमाज पढ़ाने जाना है, अजान का वक्त हो गया है, इमामत करनी है, मुझको नमाज पढ़ने भी है पढ़ानी भी है। मगर मौलाना अशरफ साहब से घर वालों ने कहा, वो जा तो रहे हो मगर जरा अपने घर में तो देखो, अपने घर में जो आओ तुम्हारे बिस्तर पर तीन दिन का बेटा लेटा हुआ है, उसकी पेशानी चूम कर तो चले जाओ, अपनी बीवी से खैरियत लेकर तो चले जाओ। अल्लामा अशरफ कहेंगे अभी दो दिन तो हुए गे, अभी तीन दिन तो हुए गे, अभी चार दिन तो हुए गे, बाकी का तकाजा ये के हम बिस्तर से सटे लगी, बाकी का तकाजा ये के हम बिस्तर से करीब लगी को, अब फराज को कहने की इजाजत दे दो। अल्लामा की बीवी को बिस्तर से सटना लगी के, मुफ्ती की बीवी को बिस्तर से सटना लगी के, पीर की बीवी को बिस्तर से सटना लगी के। मगर मैं पूछ लिया तसव्वुर में, ऐसे क्या फातिमातुस सगरा तेरा बिस्तर ला जवाब है, ऐसे क्या फातिमातुस सगरा तेरी चारपाई ला जवाब है। हमें दुनिया की कोई भी बीवी अपने बच्चों के साथ अभी नापाकी की खून की हालत में हो बिस्तर से करीब नगी गोना के, मगर सज्जदा फातिमातुस सगरा तेरा बिस्तर क्या है, हुसैन का बिस्तर क्या है? तो जवाब देंगे आला हजरा, तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू गैने नूर तेरा तब गरा। और मोहब्बत से बोलो या हुसैन, और मोहब्बत से बोलो या हुसैन। आपकी समझ में आ रही, समझ में आ रही, हाथों को फिदाओं में लहरा कर बोलो या हुसैन, या हुसैन। मिल्लत इस्लामिया बचपन का एक और वाकया आप समाप्त कर ले, मिल्लत वक्त की तलवार मेरे सर। आप जल्दी जल्दी सुभान अल्लाह के इंशाअल्लाह तीन की बातें आप तक पहुंचाऊंगा। बचपन का एक और वाकया समाप्त कर, इमाम हुसैन की मुबारक शरीफ छह साल की, सैयदना हजरत बिलाल ने ईशा की अजान और जैसे ईशा की अजान दी तमाम सहाबाए कराम ईशा की नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद नबवी में तशरीफ लाए, तशरीफ लाए, आका ने मुसल्ले इमामत पर कदम बढ़ाया और बस बोलो सुभान अल्लाह। वो नमाज कैसी नमाज होगी, पढ़ाने वाला खुदा का माही है और पढ़ने वाले खुद हुजूर के सिपाही, पढ़ाने वाले मुस्तफा है, पढ़ने वाले हजरत अली है, हजरत अबू बकर सिद्दीक है, उमर फारूक है, उस्मान गली है, मौला अली है। तफसील में न जाकर मेरे आका ने तकबीर कहने के बाद कुरान पाक की तिलावत शुरू की, जैसी तिलावत शुरू की आपकी आवाज हजरत खातून जन्नत का आशियाना मुस्तफा मस्जिद नबवी के करीब में था, जैसी नाना की आवाज इमाम हुसैन के पर्दे
आवाज से टकराती है, आवाज को जैसी सुना चारपाई को छोड़ा के दौड़े दौड़े मस्जिदे नबवी में आए गए। आगे चलकर दौड़ते हुए सफों को चीरते हुए मुस्तफा के मुसल्ले के पास पहुंचते हैं। पहुंच जाने के बाद कभी चेहरे बुद्धा को देखते हैं, कभी नबी के सहाबी को देखते हैं। मेरे आका रुकू और सुजूद करने के बाद जैसी सजदे में जाते गए, इमाम हुसैन ने छलांग लगाकर पुश्ते नबी पर सवार हो जाते गए। अल्लाह अकबर, कितना अजीब वक्त होगा, कैसा ज़मा होगा। वो नबुव्वत पर वो शगनशाह नबुव्वत था, ये शगनशाह विलायत थी। रब तबारक व तआला की बारगाह में जिब्रील ने कहा, ए परवरदिगार, ये कैसा हो रखा है, ये क्या हो रखा है, ये खालिक करीम ये क्या है। रब कहता, जिब्रील क्या देख रहे हो। जिब्रील कहते गए, मुस्तफा के पुश्ते अनवर पर हुसैन सवार हो रहे गए। फरमाता गए, जिब्रील परेशान न होना, परेशान न होना, हुसैन भी मेरा के, नबी भी मेरे के, मस्जिद भी मेरी के, नमाज भी मेरी के। हुसैन आज पुश्ते अनवर पर सवार हुआ गए, कर्बला की सरदरी पर 77 तन को कुर्बान करके नेजे पे चढ़कर कुरान की तिलावत। मामे हुसैन जब सवार हो गए, आका ने तस्बीह पढ़ना शुरू किया। पहली तस्बीह पढ़ी, ख्याल था हुसैन पीठ पर है। दूसरी तस्बीह पढ़ी, ख्याल था हुसैन पीठ पर है। यकी बात ठीक रहे, जब 77 तस्बीह पढ़ लिया तब इमाम हुसैन अपनी मर्जी से नीचे उतरे गए। आका ने नमाज मुकम्मल फरमाई, और नमाज मुकम्मल फरमाने के बाद सहाबा कराम ने पूछ लिया, या रसूल अल्लाह, क्या कोई हादसा पेश आ गया था। या रसूल अल्लाह, नमाज इतनी लंबी हो गई। आका फरमाते गए, तुम्हें पता नहीं हुसैन मेरे पुश्त पर सवार था, और मैं कैसे बिना मर्जी हुसैन से उसको नीचे उतार देता। जब मैं उतारना चाह रहा था, रब फरमा रहा था, अभी सजदे से सर ना उठाना, हुसैन पुश्ते नबी पर सवार है। अजीजाने मिल्लत इस्लामिया, नमाज जब मुकम्मल हो गई, इमाम हुसैन दौड़ते दौड़ते अपने घर में जाते गए। जाने के बाद अपने माँ की गोद में बैठ जाते गए, और जैसे बैठते गए इमाम हुसैन कहते गए, अम्मा पता है, अम्मा पता गया आज क्या हुआ, अम्मा पता गया आज क्या हुआ। आपके बाबा मेरे नाना अपने गुलामों को नमाज पढ़ा रहे थे, और जैसी सजदे में गए मैं पुश्त पर सवार हो गया। अम्मा, जब तक आपके पापा ने, मेरे नाना ने 77 तस्बीह नहीं पढ़ा गए, उस वक्त तक हुसैन अपनी मर्जी से नीचे नहीं उतरा गए। जैसी ये सुनी फातिमा ज़हरा ने कहा, बेटा तुमने नाना की नबुव्वत का लिहाज नहीं किया, ए बेटा तुमने रब की बंदगी का ख्याल न किया, ए बेटा रब की इबादत का ख्याल न किया। इमाम हुसैन कहते, अम्मा परेशान मत होना, ये नाना नवासे की बात है, परेशान मत होना, ये नाना नवासे की बात है। अम्मा मुस्तफा जाने रहता अपने सर को सजदे में रखा था, 77 मर्तबा तस्बीह पढ़ा था। अम्मा याद रखना, इमाम हुसैन पुश्त पर सवार था, 77 तस्बीह मेरे आका ने पढ़ी थी। ये भी याद रखना अम्मा, मेरे नाना ने अपने सर को सजदे में रखा, अपनी मर्जी से रखा गया। कर्बला की सरजमीन पर इमाम हुसैन 77 तन को कुर्बान करके नाना के कर्जे को उतार दूंगा। अम्मा, आज नाना ने अपनी मर्जी से सजदे में सर को रखा के अपनी मर्जी से उठाया गए। इमाम हुसैन कर्बला की सरजमीन पर अपने सर को सजदे में रखेगा, खुद नदी उठाएगा, उठाने वाला कोई और होगा। दश्ते कर्बला को अर्श का सीना बना दिया, जंगल को मुस्तफा का मदीना बना दिया, हर जर्रा को नजफ का नगीना बना दिया। तूने हुसैन मरने को जीना, और मोहब्बत से बोली, या हुसैन, कर बोलो या हुसैन। बहुत कुछ थी लेकिन मिम्बरे रसूल पर इतने लंबी फहरिस्त थे, बातें बहुत कुछ थी लेकिन एक बात ख्याल रखे, जब आप उलमाए इकराम को स्टेज पर बुलाए पर इतने देर न बैठाए कि तकलीफ में हो सकता किसी को कोई परेशानी हो, इसलिए आप ज्यादा देर न बैठाए, उसी वक्त बुलाइए जब बुलाने का वक्त होगा। अजीजाने मिल्लत इस्लामिया, बहुत सारी बातें दिमाग में गर्दिश कर रही थी मगर बैठे बैठे सब खत्म हो, जो बातें आ रही मैं आप तक पहुंचा रखा हूँ। अगर आप सुभान अल्लाह कह दे शायद कुछ बात आ जाए। मोहब्बत से, और मोहब्बत से बोलो, या हुसैन, या हुसैन।
हर साल हम करबला मनाते हैं। जो कौम करबला वालों से सच्ची अकीदत रखती है वो कौम कभी रुसवा नहीं होगी। जो कौम करबला वालों से सच्ची उल्फत रखती है वो कौम कभी जलील नहीं होगी। हालात बदलते हैं मगर बदले हुए हालात को हुसैनियत की तलवार बदल दिया कर। हालात बदलते हैं मगर बदले हुए हालात को अकबर के तबस्सुम के तीर बदल दिया कर। करबला की तारीख अब तवज्जो चाहो, एक तरफ जुल्म है, एक तरफ अदल है, एक तरफ जहल है, एक तरफ इल्म है, एक तरफ सालिमों की भीड़ है, एक तरफ मजलूमियत की कतार है। और मजलूमियत मुस्कुरा मुस्कुरा कर कहती है कि जालिम हजारों हो मगर वो हार जाते हैं, मजलूमियत 72 हो मगर वो जीत जाते। या हुसैन अबीदाने मिल्लत इस्लामिया पूरी दुनिया में करबला की ऐसी तारीख है जिस तारीख का जवाब न आज है, जिस तारीख का जवाब न कल था, जिस तारीख का जवाब न सुबह कयामत तक दुनिया ला सकती है। अबीदाने मिल्लत इस्लामिया आपकी सरकार हजरत अमीरे मुआविया का विसाल नहीं हुआ मगर हजरत अमीरे मुआविया ने अपने बेटे यसीद को मुकम्मल समझाया था कि देख इमाम हुसैन की शान में कभी गुस्ताखी न करना, उनके घर वालों पर कभी गलत नजर मत डालना। अज़ीज़ाने मिल्लत इस्लामिया मगर कुछ दिनों के बाद हजरत अमीरे मुआविया के विसाल होने के बाद कुछ दिनों के बाद यजीद कुछ दिनों तक कुछ ठीक रहा मगर अंदर की फितरत उसकी अवारगी पे नकाब होने लगी। अज़ीज़ाने मिल्लत इस्लामिया मैं समेट कर बयान करता हूँ, जब इमाम हुसैन के सामने यजीद ने अपनी आवारगी की कहानी लिखना शुरू कर दिया, इमाम हुसैन मदीना छोड़कर मक्के चले आए ताकि यजीद के जुल्म और सितम का सामना नहीं करना पड़े, यजीद के पैरागवी से मेरा कोई रिश्ता न रखे। इमाम हुसैन मदीना छोड़कर मक्का चले आए मगर तारीखे करबला होनी थी, मुस्तफा जाने रहमत को जिब्राइल अमीन ने एक मिट्टी लाकर दिया था जिस मिट्टी को लेकर सरकार की आंखों में आंसू आए थे, सरकार की आंखों में आंसू आए थे। अज़ीज़ाने मिल्लत इस्लामिया मगर करबला की तारीख होनी थी, इसलिए अब यजीद के दिमाग पर इस बात का भूत सवार था कि जब तक हुसैन लगे मेरी हुकूमत लुट सकती है, जब तक हुसैन लगे मेरा इख्तदार गिर सकता है, जब तक हुसैन लगे मेरे तख्त ताज कायम नहीं रह सकते। उसे बदबख्त को पता लगी था कि करबला वाले हुसैन जो अभी करबला की मदीने की सरजमीन पर गए वो दुनिया के हुकूमत के बादशाह नहीं थे, वो दुनिया के हुकूमत के बादशाह नहीं थे बल्कि नाना ने जीते जी बादशाहत की सनद दे दिया गए। अल हसन वल हुसैन सैयद शबाब अहले जन्नत, मेरा ये दोनों बेटा जन्नती जवानों का सरदार है, जन्नत की सियादत तो मुस्तफा ने दी थी, जन्नत की बशारत तो मुस्तफा ने दी थी। अज़ीज़ाने मिल्लत इस्लामिया इमाम हुसैन मदीना छोड़कर मक्का चले आते गए, तारीख का हिस्सा आगे बढ़ता गए मगर कूफी लायूफी वो कूफी जिसने कभी भी वफा नहीं किया इमाम हुसैन को बार बार खत लिखते रहे, ए हुसैन चले आइए यजीद बदबख्त है, ए हुसैन चले आइए यजीद जानी है, ए हुसैन चले आइए यजीद शराबी है, ए हुसैन चले आइए यजीद आवारा है। मगर मेरा हुसैन जानता था कूफी का बवफा नहीं होते, कूफी प्याहद होते गए वो कभी भी वफा नहीं करते। हुसैन जाना नहीं चाहता था, साथियों ने भी मना किया मगर खुतूत बार बार आ रहे थे। हुसैन ने पकड़े मुस्लिम बिन अकील को भेजा गया, जैसे मुस्लिम बिन अकील कूफे में दाखिल हुए, दाखिल होने के बाद ये पता जब यजीद को लगी, यजीद के खबरदारों ने यजीद को यह खबर सुनाई, यजीद सकते में आ गया। उसने सोचा मुस्लिम बिन अकील की यह मकबूलियत है, हुसैन की मकबूलियत का हाल क्या होगा। हुसैन करबला में पहले इमाम मुस्लिम बिन अकील को भेजा गया लेकिन उसने फौरन उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद को बुलाया और बुलाकर यह मशवरा किया, हम तुमसे मशवरा चाहते हैं। उसने कहा मैं तैयार होता हूँ। इब्ने ज़ियाद चला, रास्ता बदल कर रूट बदल कर कूफे में दाखिल हुआ, उसी रास्ते से जिस रास्ते से लोग मदीने में कूफे की तरफ दाखिल होते गए, अचानक घोड़े पे सवार नकाबपोश को कूफे के लोगों ने देखा था, मुबारक को नारों ने इस्तकबाल किया था, मुबारक हुसैन आ गए, मरहबा हुसैन आ गए। मगर कुछ लोगों को शक हुआ अगर हुसैन होते तो चेहरे पे नकाब नहीं होता, हुसैन होते
होते, चेहरे पर नकाब लगी होता, इतनी खामोशी लगी होती, कुछ लोगों को शक हुआ ये हुसैन नगी इब्ने ज़ियाद है, मगर इब्ने ज़ियाद लश्कर के साथ आया था, इब्ने ज़ियाद फौज के साथ आया था, इब्ने ज़ियाद लाखों लश्कर के साथ आया था। वहीं से पुस्तिल बेवफा कूफियों के दिल बदलने शुरू हो गए। जब तक पूरे कूफा वाले मुस्लिम बिन अकील के साथ थे, मगर ज़ुल्म और जबर की तलवार ने इमाम मुस्लिम बिन अकील का बागी बना दिया। सब यज़ीदियत की हिमायत में खड़े हो गए। अल मुख्तसर ये सिर्फ मैंने एक दायरा दिया है, मगर करबला की तारीख वो तारीख है, करबला की तारीख वो तारीख है, करबला की जंग वो जंग है। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, जब करबला की सरजमीन पर इमाम हुसैन पहुंचा था, पहुंचने के बाद यजीदियों को समझाया था, जानते हो मैं तुम्हें समझाने आया हूँ, मैं नहीं चाहता हूँ तुम जहन्नम में चलो, हुसैन की ये ख्वाहिश है तुम जहन्नम में रहे, जन्नत के बारी बाबा के बागारी में चले जाओ। हुसैन का जब ये खुतबा अमर इब्ने साद ने सुना था, उसने कहा था हुसैन बगाने न बनाओ, हुसैन हुसैन अपनी अजमत के कसीदा ना पढ़ो। तुम चाहते हो, अगर तुम बचना चाहते हो तो यज़ीद की घातों पर अपना घात दे दो, अगर बचना चाहते हो यज़ीद की बैयत कबूल कर लो। इमाम हुसैन ने कहा ये नबी का लाल है, जब जरूरत पड़ेगी जान दे सकता है, खानदान दे सकता है, जरूरत पड़ेगी अली अकबर की मजलूमियत को लुटा सकता है, अली अकबर की जवानी को लुटा सकता है, अब्बास जैसा वफादार भाई को खिदा सकता है, कासिम की जवानी को लुटा सकता है, मगर ये नबी का लाल है, इसके जिस्म में अली का खून दौड़ लगा है, फातिमा का खून उतरता रहता है, मैं कभी भी एक फासी को फाजिर के हाथ पर हाथ नहीं दे सकता, मैं कभी भी अपने हाथ को यजीद की घात पर नहीं दे सकता। यह हाथ किसका था? यह हुसैन का घात था। यह बड़ी हुसैन है जिसको नाना ने पीठ पर सवार करके इस्लाम के लिए सवारा था, पीठ पर सवार करके करबला के लिए सवारा था। इमाम हुसैन कहते हैं नाना से जो पैदा किया था करबला की सरजमीन पर, उसी बगत्तर तन को कुर्बान करके नाना के वादे को पूरा कर। तो इमाम हुसैन के जलसे में आप तशरीफ रखते, लेकिन एक आखिरी बात आप समाप्त कर, जहां भी जिक्र हुसैन होता है, जिक्र अहले बैत होता है, जिक्र सहाबा होता है, वहां कोई आए या ना आए खुद मेरे सरकार आते, सरकार आते हैं। तो जहां सरकार आए वहां दीवानों का हाल क्या होना चाहिए? दीवानों का सर जो है टोपी से खाली होना चाहिए? क्या दीवानों का बैठने का अंदाज ये होना चाहिए? सरकार आते हैं दीवाने किस तरह होना चाहिए? क्या दीवानों को लखनऊ लाइन में मशगूल होना चाहिए? नहीं प्यारे, इमाम हुसैन का फैसला उस वक्त तुम पर बरसेगा जब तुम मुस्तफा की महफिल में आओ, उनके महफिल में आओ, अदब को मलबूस करो, इतना फैजान बरसेगा कि तुम सवार। बातों के साथ मैं अपने गुफ्तगु को समेटता हूँ, दुआ के मौला तबारक व तआला मेरे बोलने में आपके सुनने में किसी किस्म में गलती हो मौला तबारक व तआला अपने महबूब के सदके में माफ़ अता फरमाए। इस्लाम जिंदाबाद, कुरान फाइंदाबाद, वमा अलैना इल्लल बलाग सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।